हेलो। आज हम इम्यूनिटी बूस्टर ग्रीन टी बनाने जा रहे हैं, जिसके लिए आपको चाहिए हनी, ग्रीन टी आप कोई भी यूज़ सकते हो, नॉर्मल टी भी यूज़ कर सकते हो, बट हम यहाँ पे DXN की टी यूज़ कर रहे हैं। इसमें चाहिए हमें 4 लौंग, दालचीनी, नींबू, अदरक, काली मिर्च, इलायची, सौंफ और तुलसी। ग्रीन टी बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन में 1 कप पानी लेंगे। अब इसको हम गैस पे रख देंगे। गैस को ऑन करेंगे। सबसे पहले हम जिंजर को ग्रेट करके इसमें डाल देंगे। अदरक को ग्रेट करेंगे। अदरक को ग्रेट करके हम इसमें डालेंगे। ये चाय बहुत इम्यूनिटी को बूस्ट करती है, तो हमें दिन में एक बार इस चाय को ज़रूर पीना चाहिए। आजकल के लिए इम्यूनिटी बूस्टर टी बहुत ही यूज़फुल है। अभी हमने अदरक को ग्रेट करके इसमें डाल दिया है। अब हम इसमें लौंग, काली मिर्च और इलायची को इसमें पीस लेंगे, कूट लेंगे। दालचीनी हमने इन सबको इसमें डाल दिया है। अब हम तीनों को मिक्स कर देंगे। लौंग, काली मिर्च, इलायची, दालचीनी, सौंफ, इन सबको हम इसमें अच्छे से मैश कर लेंगे। और यहाँ पे हमने टी को बॉईल करने के रख दिया है। देखिए, इसमें हमने जिंजर को ग्रेट करके डाला है, सो दैट जिंजर का अच्छे से फ्लेवर इस पानी में मिक्स हो जाए। जिंजर हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। इट्स गिव इम्यूनिटी टू आवर बॉडी। जिनको खांसी की प्रॉब्लम है, जिनको कोल्ड की प्रॉब्लम है, अगर वो जिंजर अच्छे से लेंगे तो उनको अच्छा होगा। अब ये देखिए, हमने मिक्स कर दिया सब। अब हम इसको टी में डाल रहे हैं। हमने इसको पानी में डाल दिया। अभी हम इसमें कुछ लीव्स तुलसी के डालेंगे। तुलसी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी है। जितनी भी हमने चीज़ें डाली है, लौंग, काली मिर्च, इलायची, सौंफ, तुलसी, ऑल आर इम्यूनिटी बूस्टर्स। अब हम पानी को अच्छे से बॉयल होने देंगे। इसको हम प्लेट से ढक देंगे ताकि ये अच्छे से बॉयल हो जाए, इसके कंटेंट्स इसमें ही रहे। तो हम इसको इससे ढक देंगे और इसको 5 मिनट बॉयल होने देंगे। अभी हमने 1 गिलास पानी लिया है, तो ये 2-3 मिनट में ही बॉयल हो जाएगा। बॉयल होने से क्या होगा, सबके कंटेंट्स अच्छे से पानी में आ जाएंगे। अदरक, दालचीनी, काली मिर्च, इलायची और तुलसी, इन सब के अच्छे से कंटेंट्स पानी में मिक्स हो जाएंगे। तो इसको पानी को हमने अच्छे से बॉईल करना है। और बॉईल करने के बाद हम इसमें देखिए, हमने इसको थोड़ी देर बॉईल किया है। और बॉईल करने के बाद हम इसके अंदर देखिए, पानी अच्छे से बॉईल हो गया। इसका कलर चेंज हो गया। पहले पानी वाइट कलर का था। अभी देखिए, सब ने, तुलसी ने, जिंजर ने, दालचीनी, काली मिर्च, लौंग, इलायची, सब ने अपना फ्लेवर पानी में छोड़ दिया है। अब हम इसके अंदर अपनी जो हम ग्रीन टी है
कोई भी टी यूज़ कर सकते हो, ग्रीन टी यूज़ कर सकते हो, बट हम यहाँ पे DXN की टी ले रहे हैं। तो उसमें हम अच्छे से इसको, कितना अच्छा बॉयल आया है इस पानी के अंदर, इसको अच्छे से बॉईल करना है। और उसमें हमने एक आधी चम्मच ग्रीन टी को ऐड कर रहे हैं। ये देखिए, ऐड करने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और इसको ढक देंगे। ग्रीन टी ऐड करने के बाद आपको गैस बंद कर देनी है और उसको ढक देना है। देखिए, अब इसको हम हटाएंगे और एक छोटे से कप में हम इसको छान लेंगे। अब इस प्लेट को हम इसमें से हटा देंगे क्योंकि अभी ग्रीन टी का इसमें चला गया है। अब हम इसको एक कप में छान लेंगे। ये देखिए, हम इसको छान रहे हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आया है इस टी का। अब हम इसके अंदर नींबू डालेंगे, काट के हम इसमें नींबू डालेंगे, नींबू का जूस, नींबू का रस डालेंगे इसमें। नींबू को हम थोड़ा सा इसके अंदर स्क्वीज़ कर देंगे। लेमन इज़ ऑल्सो वेरी गुड फॉर हेल्थ, तो इसको हम लेमन को स्क्वीज़ कर देंगे। आप एज सच भी इस ग्रीन टी को सर्व कर सकते हो, बट हॉट टी में कभी भी आप इसको हनी को मत डालना है इसके अंदर। इसको थोड़ा सा कूल होने देना, बिकॉज हनी हॉट में, हॉट वाटर में, हॉट टी में कभी भी ऐड नहीं करना चाहिए। इट इज़ हार्मफुल टू ऐड हनी वार्म हॉट वाटर। ठीक है, तो थोड़ा सा हम इसको कूल होने देंगे और इसके अंदर हनी डालेंगे। आप एज सच भी इसको हॉट को पी सकते हैं, जिनको बिना हनी के अच्छी लगती है, जिनको शुगर के पेशेंट्स है, डायबिटीज़ के पेशेंट है, वो इसको एज सच ले सकते हैं। और जिनको एज सच नहीं ली जाती, तो इसके टेस्ट को अच्छा करने के लिए आप इसमें हनी ऐड कर सकते हैं। तो हम इसको थोड़ा देर ठंडा होने देंगे 2 मिनट के लिए, और ठंडा होने के बाद आप इसमें 1 चम्मच हनी ऐड करके पी सकते हो। तो ये है हमारी इम्यूनिटी बूस्टर टी। तो इसको अगर आप रोज़ दिन में 1 बार पियोगे तो आपकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होगी और आप हर तरह के वायरस से अपने आप को बचा सकते हो।